मेरा नाम बटुक महाराज सरकार। तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। दुर्ग विनायक गणेश जी काशी के द्वितीय गणेश जी हैं, उसमें जल विभाग महोत्सव हो रहा है। और जब जल विभाग चालू हुआ तो काशी का मौसम चेंज हो गया। काशी में जल विभाग सबसे पहले चिंतामणि गणेश जी हुआ, दूसरा मार्कंडे और तीसरा हुआ दुर्ग विनायक। अभी 5 जगह और होने वाला है। केदार जी बाकी हैं, विश्वनाथ जी बाकी हैं और लोलारक बाबा बाकी हैं। तो ले चलता पहले दुर्ग विनायक जी का महोत्सव दिखा दे। बहुत दिव्य दर्शन हो रहा है। कमल का फूल जिसमें लक्ष्मी जी वास करती हैं वो है। तो ले चलता आपको दिखाने, चलिए। सब लोग चलते रहिए। चलिए आपको जल यहाँ मत रखिए। भैया अंकित थोड़ा साइड हो। अंकित रात को आरती करेंगे ना। छोटू भाई तो मलवा उधर रख दोगे क्या? मलवा रख दोगे क्या उधर? ले लो माला पूरा ले लो। करना क्या? मेरा नाम बटुक महाराज सरकार और मैं जो दुर्ग विनायक जी का दिखाया आपको महोत्सव बहुत धांसू गजब ठंडा यहाँ बनास का चेंजिंग हुआ है थोड़ा। तो आप लोग जिस कुछ भी दर्शन और पूजा कराना दुर्ग विनायक जी बताइएगा, मैं करवा दूंगा क्योंकि वहाँ के पुजारी लोग परिचित के हैं। तो मेरा वीडियो शेयर और कमेंट लाइक करिएगा। हर हर महादेव कमेंट में निश्चित करिएगा।